नमस्ते, मैं हूँ संतरा। मेरे अंदर विटामिन सी होता है। अगर मुझे खाओगे तो तुम्हारी त्वचा साफ और चमकदार बनेगी। नमस्ते, मैं हूँ अनार। अगर मुझे खाओगे तो शरीर में खून की कमी नहीं होगी। मैं कमजोरी और चक्कर आने की समस्या में मदद करता हूँ। नमस्ते, मैं हूँ अंगूर। अगर मुझे खाओगे तो दिमाग शांत रहेगा और नींद अच्छी आएगी। मैं तनाव कम करने में हेल्प करता हूँ। नमस्ते, मैं हूँ तरबूज। अगर मुझे खाओगे तो शरीर में पानी की कमी भी नहीं होगी और मैं तुम्हारे शरीर की सारी गंदगी बाहर करता हूँ। नमस्ते, मैं हूँ अनानास। अगर मुझे खाओगे तो खाने के बाद पेट में भारीपन नहीं होगा। मैं भोजन को जल्दी पचाने में मदद करता हूँ।